नमस्कार दोस्तों। एक बड़ी विकट समस्या है जिसको रात को अगर खुद को आए तो पता नहीं चलता है, बड़ा मज़ा आता है, लेकिन अगर साथ वाले को आ रहा हो तो हमारी खुद की नींद हराम हो जाती है। खर्राटे बहुत बड़ी समस्या है। वैसे इसको तो लोग बड़ा हल्के में लेते हैं, नॉर्मली लेते हैं, लेकिन ये इतनी बड़ी समस्या है कि अब नॉर्मली बन गई है। लेकिन लोग परेशान होते हैं, पूछते हैं इसका क्या इलाज है, क्या करें। तो बड़ा एक सिंपल सा, इससे आसान तरीका कोई हो नहीं सकता खर्राटे का। खर्राटे पर वीडियो मैंने पहले भी बनाई है, आप वो भी देख सकते हैं। दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन भी प्रेस कीजिए ताकि नई नई वीडियोस आपको तुरंत मिलती रहे। मैं हूं आपका दोस्त अशोक कुमार, आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल एड्यू सेहत। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं कि भाई खर्राटे आखिर होते क्यों हैं। खर्राटे जो हैं वो आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम से आते हैं, यानी कि आपका नाक हो गया, यहाँ से जो ये ट्यूब्स जा रही है, गला हो गया, ये आपके फेफड़े हो गए, ठीक है, ये छाती वाला जो हिस्सा है, नाक से लेके छाती वाला जो हिस्सा है, यहाँ से ये आपके खर्राटे आते हैं। कारण हो सकता है जैसे कि भाई यहाँ की जो मसल्स हैं वो कमज़ोर हैं, आप ज़्यादा शराब पीते हैं, स्मोकिंग करते हैं, आप ओबेसिटी है, आप ज़्यादा मोटे हैं, तो कई कारणों से जो है वो खर्राटे आ सकते हैं। तो ये आप देखिए कि आपका कारण कौन सा है। तो जो भी आपका कारण है आप उसको कंट्रोल करने की, कम करने की, ठीक करने की कोशिश कीजिए। इसके साथ में मैं आपको बताता हूँ एक बहुत ही आसान सा तरीका। आपने करना क्या है, रात को सोने से पहले आपने थोड़ा सा गर्म पानी लेना है। और क्या लेना है, और आपने लेनी है इलायची। आप इलायची का आप क्या करेंगे, ध्यान से सुनिए। हरी इलायची जो होती है छोटी वाली, आप उसको छील लीजिए, उसके अंदर से आपको काले काले दाने मिलेंगे। उन काले काले दानों को आप हल्का सा कूट लीजिए, इतना कूट लीजिए कि बस वो टूट जाए। पूरा पाउडर बनाने की ज़रूरत नहीं है, और आप बनाना चाहते तो पाउडर बना लीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, कुछ भी कीजिए। बस उन छोटे छोटे दानों का आप एक बार थोड़ा तोड़ लीजिए। अब आप एक इलायची ले लो या दो इलायची ले लो, बस काफ़ी है। इसे आप अपने हाथ पे रखे, ऐसे करके मुंह में पनकी मारिए और गर्म पानी पी लीजिए। इतना काम आपने करना है। इतना सा आप काम करेंगे, इतने से आपको नींद भी अच्छी आएगी, और जो खर्राटे की समस्या है ना, वो आपकी धीरे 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 कुछ ही दिन में पूरी ख़त्म हो जाएगी। ऐसा नहीं होगा कि पहली रात को ही आपके खर्राटे गायब हो जाएंगे। आपके जो खर्राटे की टेंडेंसी है, जो उसकी प्रवृत्ति है, जितने ज़्यादा खर्राटे आते हैं वो पहले धीरे धीरे कम होने शुरू होंगे। तो उनका जो जैसे साउंड है, जो उसकी वेलोसिटी है, जो तीव्रता है, वो धीरे धीरे कम होगी। और जितनी देर तक खर्राटे चलते हैं वो खर्राटों का समय भी धीरे धीरे कम होगा, और धीरे धीरे कम होते होते आपके खर्राटे बिल्कुल पूरी तरीके से समाप्त हो जाएंगे। ये जो इलायची गर्म पानी से आप खा रहे हैं, ये आपके पूरे के पूरे रेस्पिरेटरी सिस्टम को एकदम परफेक्ट बना देगी, जिसकी वजह से आपको खर्राटे आने जो हैं वो बिल्कुल बंद हो जाएंगे। तो बड़े काम की चीज़ है, एक बार इसको आप ज़रूर ट्राई करके देखिए, कुछ महीना आपको ज़रूर आराम मिलेगा। आराम मिले तो बताइएगा। इसी तरह से शेयर कीजिए, जुड़े रहिए। मिलता हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में। धन्यवाद।